हेलो एवरीवन, यू आर वाचिंग फिट फूड मंत्रा एंड आई एम डाइटिशियन शिखा। तो आज हम बनाएंगे तुलसी का एक डिटॉक्स ड्रिंक और जानेंगे इसके फायदे और कितने अमाउंट में किस किस बीमारियों में इसे लेना है ये भी जानेंगे। तुलसी को आयुर्वेदा में रोगनाशक जड़ी बूटी ही माना जाता है और माने भी क्यों ना, इसके इतने फायदे जो हैं। इंडिया में तो लोग इसे अपने घरों में प्लांट करते हैं और इवन मैंने भी अपने गार्डन में और अपने पॉट में लगा कर रखा है। अगर आपने अब तक अपने घर में तुलसी का पौधा नहीं लगाया है तो जरूर लगाएं। इसके बहुत से बेनिफिट्स हैं जो कि मैं आगे आपको वीडियो में बताने वाली हूँ। अगर बात करें इसके न्यूट्रिएंट कंटेंट की तो इसमें मुख्य रूप से विटामिन्स और मिनरल्स होता है। इसमें विटामिन सी, आयरन, जिंक और कैल्शियम पाया जाता है। साथ ही साथ इसमें सिट्रिक, टर्टरिक और मॉलिक एसिड भी प्रेजेंट होता है जो कि हमें बहुत सी बीमारियों से बचाता है। तो आइए अब बनाते हैं ये डिटॉक्स ड्रिंक और उसके बाद मैं वीडियो के लास्ट में आपको बताऊंगी कि किस किस बीमारियों में इसे लेना है और कितने अमाउंट में लेना है जो कि आपके लिए कारगर है, आपके लिए फायदेमंद है। तो सबसे पहले अब बनाते हैं डिटॉक्स ड्रिंक। ये काली तुलसी है। मैं 20 से 25 पत्ता इसका तोड़ूंगी और इसका यूज़ मैं अपने डिटॉक्स ड्रिंक में करूँगी। इवन अगर आप इसको ऐसे भी चबा कर धोकर खाते हैं तो उसका बहुत सारा हेल्थ बेनिफिट है जो कि मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगी। मैंने 2 ग्लास पानी लिया है और अब इस पानी को फ्लेम को ऑन करके मैं थोड़ा सा बॉईल करूँगी। और अब मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने और कौन कौन से इंग्रेडिएंट लिए हैं इस डिटॉक्स वाटर के लिए। मैंने इसके लिए, जो मैंने आपको पहले भी दिखाया है, 20 से 25 तुलसी का पत्ता लिया है और इसको मैंने अच्छी तरह वॉश कर लिया है। और ब्लैक पेपर को मैंने पाउडर के फॉर्म में कर लिया है और सिनेमन का 1 स्टिक लिया है। और उसके साथ मैंने ये अदरक लिया है। इतना अदरक मैं लूँगी नहीं, इसका 1/4 ही लूँगी। ज़्यादा अदरक मैं यूज़ नहीं करती हूँ। पर्सनली मुझे अदरक ज़्यादा पसंद नहीं है, तो मैं इसका 1/4 यूज़ करूँगी और उसको अच्छी तरह कूट लूँगी। अब सारे इंग्रेडिएंट्स को एक एक करके मैं अपने इस उबलते हुए पानी में डालूंगी। आप देख सकते हैं थोड़ा सा गर्म हो चुका है पानी और इसमें मैंने अदरक डाल दिया है। अब इसमें तुलसी का पत्ता और सिनेमन, ब्लैक पेपर भी डालूंगी और इसे अच्छी तरह बॉईल करूंगी। 10 से 15 मिनट बॉईल करना है ताकि ये अच्छी तरह बॉईल हो जाए। दस मिनट हो चुका है। अब फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। ध्यान रहे इसे गुनगुना ही लेना है ताकि अगर आपके गले में प्रॉब्लम है, कफ है, कोल्ड है तो उससे भी आपको राहत मिले। हमारा डिटॉक्स ठंडा हो चुका है। अब इसे हम छान कर ले लेंगे। और ध्यान रहे जो इसमें तुलसी का पत्ता है इसको भी फेंकिए मत। आपको अगर इसका टेस्ट पसंद हो तो आप इसको चबाकर खा सकते हैं। और जो बच जाए, जो डिटॉक्स आपके पास बच जाए तो उसको आप ढक कर रख सकते हैं। आप देख सकते हैं मेरे पास भी थोड़ा सा डिटॉक्स बच गया है तो इसे मैं ढक के रख दूँगी और रात में सोने से पहले लूँगी क्योंकि आज मेरा थोड़ा गला भी ख़राब है। ये सारे बेनिफिट्स हैं तुलसी डिटॉक्स के। ये हमारे बॉडी में स्ट्रेस को मेंटेन करता है, कोलेस्टेरॉल को कम करने में हेल्प करता है, यानी बैड कोलेस्टेरॉल को कम करता है, लिवर को हेल्दी रखता है, एजिंग प्रोसेस को कम करता है, साथ ही साथ कैंसर से भी फाइट करता है क्योंकि इसमें एंटी कैंसरस प्रॉपर्टी होता है, एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टी भी होता है और ये ब्लड ग्लूकोज लेवल को कम करता है और इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। साथ ही साथ कफ और
कोल्ड में भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। आप ज़रूर ट्राई कीजिए इसको, काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है, काफ़ी ज़्यादा राहत मिलेगा आपको। अगर आपको स्ट्रेस या एंजाइटी का प्रॉब्लम है तो रोज़ सुबह और शाम 5 से 6 तुलसी के पत्तियों को चबाकर खाइए या इसे चाय में उबाल कर पीजिए। कफ, कोल्ड या फिर गला खराब है आपका, तो इस कंडीशन में आप पानी में तुलसी और अदरक को उबालकर काढ़ा बनाइए और उस काढ़े को सुबह और शाम आप दिन में 2 बार ले सकते हैं। आप चाहे तो हनी भी मिक्स कर सकते हैं। फॉर डायबिटीज़ आप 8 से 10 तुलसी के पत्तों को रोज़ चबाकर खाइए या फिर तुलसी के पत्ते के रस को पानी में मिलाकर दिन में 2 बार पीजिए। अगर आपको अपना इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग करना है, इम्यूनिटी बूस्ट करना है, तो तुलसी के रस को पानी में मिलाकर दिन में 2 बार लीजिए। इससे आपका इम्यूनिटी भी स्ट्रॉन्ग होगा। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर करें। और अगर आप इंस्टाग्राम पे हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पे इस आईडी पे फॉलो करें। थैंक यू सो मच।